Hello everybody, welcome to Maddie Study Center. Students, today's our subject General Science, Standard 6th. Lesson name, Natural Resources, Air, Water and Land. Today we are going to study about these things. I request you all to watch full video and don't forget to like and share and subscribe my channel. So let's begin with the lesson. In between I'm going to explain in Hindi also this video. So without wasting the time, let's start our lesson. Natural resources. The elements available in the nature that fulfill the basic needs of living things on Earth, thereby allowing life to sustain on Earth, are known as natural resources. See, natural resources is nothing else. It's kind of food, clothing, shelter. Whatever things we get from the nature, that is called elements. We can say we get fruits from nature, means the trees in the nature, air is in the nature. So this kind of all elements, rock or mountains or whatever things we are getting from the nature naturally, that is called natural resources. जो चीज़ हमें नेचुरल नेचर से यानी कुदरत से मिलती है, जैसे पेड़ पौधे और हवा या पहाड़ या कहीं या घर या किसी तरह का पानी, ये जो चीज़ें हैं इसे नेचुरल यानी एलिमेंट ये तत्व कहते हैं हम लोग, इसे नेचुरल रिसोर्सेज के थ्रू भी मिला जाता है. एयर, वाटर एंड लैंड आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्सेज टू विच ऑल थिंग्स on earth are related in the same way on or the other. See, just now I just told you that the major most important natural resources are there on that human living things are dependent. It's air, water and land, the most important natural resources we can say, because without air we can't breathe, without water we can't survive on the land. If land is not there, we can't stay. So these three are the major important points. Because सबसे basic चीज़ आपको बताना चाहूँगा, हवा, पानी और जमीन, ये तीन चीज़ अगर इंसान यानी जो भी जीवन जीव जंतु जीवित है उनके पास नहीं होगा तो हम जीवन यानी हम जीत नहीं सकते, क्योंकि हवा के बिना हम सांस नहीं ले पाएंगे, पानी नहीं पिएंगे तो हम जी नहीं पाएंगे, अगर ज़मीन नहीं होगी तो हम कहाँ पर रहेंगे. ये सबसे इम्पॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्सेज है, तीनों जो है ये सबसे इम्पॉर्टेंट है नेचुरल रिसोर्सेज का. और जो भी धरती पे जीवित या आप एक तरीके से कह सकते हो जीवित प्राणी है वो डिपेंडेंट है तीनों चीज़ों पे. अगर हम सोच रहे हैं कि नहीं मैं ऐसा हो नहीं सकता, सारे जीवित प्राणी जो है इवन झाड़ को भी हम लिविंग थिंग्स में अगर डालें क्योंकि वो हिल नहीं सकता है, लेकिन वो भी हवा ऑब्जर्व करता है तब जाके हमारे लिए बहुत कुछ क्रिएट करता है. Air, water, land are called the earth, atmosphere, hydrosphere and lithosphere respectively. जिसे मैंने आपको बताया था, हवा एटमोसफियर में होता है, वाटर जो हाइड्रोस्फियर यानी पानी, और लैंड जो है लिथोस्फियर ज़मीन, इसे कहा जाता है. ज़मीन के अंदर काफ़ी चीज़ें होती है हमें उसे इसके लिए, और इसे हम हमारे तरफ से मान यानी इज्जत भी बढ़ा सकते हैं एक तरीके से, हमें रिस्पेक्ट तो करना चाहिए इन तीनों चीज़ों का. The biosphere, from Greek bios, life, sphere, is the layer of the planet Earth where life. See, biosphere, these things come from the Greek word bio. Bio means life and sphere means sphere, in circle. Is the layer of the planet Earth where life. It's in the whole solar system, only Earth having the life. Other planets they don't have life. We still trying to find is there any life, is there no, but still in the lakhs of thousands of years we can say Earth is the planet where the life is there. देखिए बायोस्फीयर का मतलब क्या है, बायो मतलब जिंदगी लाइफ, और स्फीयर का मतलब होता है स्फीयर यानी चक्र. और स्फीयर दो तरीके के होते हैं, एक भाला भी कहा जाता है, लेकिन हम यहाँ पे जो देख रहे हैं वो स्फीयर है. इज अ लेयर, एक हम कह सकते हैं कि एक के ऊपर एक हम लेयर बनाते हैं उसी तरह का लेयर, और ये प्लैनेट जो है अर्थ पे ही लाइफ है जिसके हम कह सकते हैं. बायोस्फीयर कैन बी क्लासिफाइड एज एटमोस्फियर,
hydrosphere, lithosphere. These three links are to biosphere. What is atmosphere we are going to speak as? The envelope of air surrounding the earth. See, on the earth, wherever we go, we find air. And that air helps us to breathe. So, atmosphere, wherever air is there, it means atmosphere is there. देखिए हम धरती पे कहीं पे भी जाए वहाँ पे हमें हवा यानी सराउंड हमारे आसपास में महसूस होती है। अगर हवा है इसका मतलब है हम एटमॉस्फेयर में हैं। जहाँ पे हवा नहीं है वहाँ पे एटमॉस्फेयर लिंग नहीं करता। एटमॉस्फेयर कुछ नहीं जो हमारे आसपास जो हवा और जो पेड़ पौधे होते हैं उसे कहा जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो होता है एटमॉस्फेयर में वो है हवा। हाइड्रोस्फीयर द वाटर पोर्शन ऑन द अर्थ सर्फेस occupies 71% of the Earth's surface. See, hydrosphere is nothing, it's a big rain you have with the water. And Earth is covered with 71% of water, salt water, it means 71%. And the portion is just shown, 71% is the hydrosphere. Now, lithosphere. Let me explain the hydrosphere. It is 71% of the Earth. जो पानी से हमारा अर्थ कवर है और उस जो पानी को हम उस पोर्शन को जो है हाइड्रोस्फीयर कहते हैं। नाउ वी गो टू सी लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर द लैंड पोर्शन ऑन द अर्थ सरफेस ऑक्यूपाइज 29% ऑफ द अर्थ सरफेस। द लैंड रिमेनिंग 29% लैंड इज देयर ऑन द अर्थ एंड दैट 29% इज कॉल्ड लिथोस्फीयर। देखिए जो 71% निकालने के बाद में हमारे पास में 29% बचता है वो है जमीन लैंड, और उस लैंड सरफेस को हम लिथोस्फीयर कहते हैं। यानी देखिए एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर और लिथोस्फीयर को किस तरह से क्लासिफाई किया गया है। नाउ हियर वी कैन सी द प्रोपोर्शन ऑफ द लैंड एंड वाटर ऑन द अर्थ सरफेस। हियर यू कैन सी डार्क ब्लू कलर इज शोन लैंड 29% and the water is in light blue color. It's very easily we can say, you can see like this. If you want, I'll just mark it here. See, this portion shown as a land. Let me erase. So, this portion is called 29% shown land and 71% is of water on the earth. Air. Air in the atmosphere around the earth comprises of various gases. See, in the air, those who thinking that air in the air only oxygen is there, no, there are the various gases included in the air and the atmosphere. So we are going to see that also in detail. So let's see the point. The combinations of atmosphere, means what are there included in that. So atmosphere majorly comprises of nitrogen, oxygen, carbon dioxide, 6 inert gases like we can say nitrogen dioxide, sulfur dioxide, water vapor and dust particles. We can see here nitrogen, sulfur and water vapor and dust particles is 4, oxygen 5, carbon dioxide we can include 6. So these are the 6 majorly we can find in the air. The amount of the gaseous in the air is maximum in the layers near the earth surface. See, whatever maximum these gases are there, it's near to the earth only. The troposphere contains the 80% of the total mass of gases. See, the troposphere, which is near to earth, that is 80% gases in the air. And its stratosphere contains 19%. While it's decreased to much lower extent, the mesosphere and ionosphere, exosphere like gases occupied completely. These all parts are shows that air having the different parts and that the various gases are included.
हम जैसा आप सोच रहे हैं कि एटमोसफेयर में खाली हवा होता है, ऐसा नहीं होता है। हवा के साथ में कई अदर गैसेस भी होती है। तो क्या है इसके बारे में देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, सल्फर डाइऑक्साइड और वाटर वेपर, डस्ट पार्टिकल, कई तरह की गैसेस इंक्लूड है इसके। उसके साथ में ऑक्सीजन है। ये क्षेत्र पदार्थ, छह तरह के गैसेस हम नॉर्मली पाते हैं, उनके अलावा भी और भी गैसेस हैं। और जो मैक्सिमम अमाउंट में मिलता है उसके बारे में यहाँ पे जस्ट मैंने अभी एक्सप्लेन किया था इंग्लिश। सी हियर वी हैव द प्रोपोर्शन ऑफ वेरियस गैसेस इन द एयर। नाइट्रोजन 78%, ऑक्सीजन 21%, एर्गॉन 0.9%, अदर कंटेंट्स ऑफ एयर 0.7%, कार्बन डाइऑक्साइड 0.3%, विच शोज द डिफरेंस ऑफ द नाइट्रोजन इज अ मेजरली हाईली वी कैन से फाइंड इन द एटमोस्फियर एंड द सेकेंड वन इज ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड, एर्गॉन एंड अदर कंटेंट्स, विच शोज दे ऑल्सो इंक्लूडेड इन दिस गैशियस, मीन्स इन द गैशियस वेरियस गैसेस पार्ट इन द एयर। Uses of gases in air. See, the uses of the gas means we are going to see about why we use, where we use these things, and different way with which can we can understand this easily. Nitrogen helps living things to build necessary proteins, useful in production of ammonia, used in food industries and for एयर टाइट पैकिंग ऑफ फूड आइटम्स। सी नाइट्रोजन का जो इस्तेमाल है वो ज़्यादातर हमारे यहाँ पे प्रोटीन बिल्ड करने के लिए, साथ में अमोनियम जो इस तरह के प्रोडक्शन है उसे बढ़ाने के लिए, साथ ही साथ में हम देखते हैं कि खाने के पैकेट्स में आजकल जो हवा होती है वो नाइट्रोजन होती है, क्यों, उससे जो खाना है वो ख़राब नहीं होता है। ऑक्सीजन इनिशियली टू फॉर रेस्पिरेशन, ब्रीदिंग फॉर लिविंग थिंग्स, इनिशियल फॉर बर्निंग कम्बिनेशन। देखिए ऑक्सीजन का दो काम होता है, एक तो हम सांस लेते हैं, दूसरी चीज़ है जिसे हम आग में अगर फूंक मार दें तो आग भड़क जाता है, तो वो आग को कम्बंशन बढ़ा देता है। कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट यूज टू फोटोसिंथेसिस, इट इज मेजर कंटेंट्स ऑफ एग्जोस्टियर। देखिए ये भी इस तरह से आपको बताया गया है कि देखिए कार्बन डाइऑक्साइड से आपको पहली चीज़ है कि वो खाना कार्बन डाइऑक्साइड से, यानी दिन में कार्बन डाइऑक्साइड को ऑब्जर्व करता है, जिससे फोटोसिंथेसिस को ऑब्जर्व करके वो अपने लिए फूड ग्रो करता है, जिससे ट्री और प्लांट जो है ग्रो होता है। एर्गॉन यूज इन इलेक्ट्रिक बल्ब, हम बल्ब के अंदर जो गैस होता है, देखिए बल्ब को जब आप फोड़ते हैं तो ठप करके आवाज आता है, जो उसके अंदर गैस होता है वो यूज होता है एर्गॉन में। हीलियम यूज फॉर जनरेटिंग लो टेम्परेचर और यूज फॉर जनरेटिंग लिफ्ट इन एयर प्रेशर। देखिए गाड़ी के अंदर जो हीलियम यूज किया जाता है, हीलियम गैस से गाड़ी के अंदर जो ब्रेक्स है वो यूज करने के लिए यूज किया जाता है, और टेम्परेचर कूल करने के लिए भी हीलियम गैस का ही इस्तेमाल किया जाता है। नियॉन यूज इन स्ट्रीट लाइट्स एंड डेकोरेटिव लाइट्स। देखिए आपने कई शादी में देखा होगा हेलोजन लाइट्स और रोड पर जो लाइट होती है, वो लाइट के अंदर जो गैस होती है वो नियॉन गैस होती है, जिसके कारण हमको बहुत गर्म सा भी लगता है, कभी हमको ठंड लगती है तो हमको थोड़ा गर्म लगता है। क्रिप्टॉन कंपोनेंट्स ऑफ फ्लोरोकास ट्यूब्स। देखिए फ्लोरोकास कोई शाइनिंग ट्यूब्स होता है, जैसे डेकोरेटिव लाइट्स होती है फूल्स एकदम उसके लिए, और एक्सॉन में जो यूज होता है वो फ्लैश फोटोग्राफी के लिए, हम फ्लैश यूज करते हैं वो एक्सॉन यूज करते हैं, जैसे हम जेरॉक्स में भी यूज करते हैं एक्सॉन लाइट ही यूज होता है उसके लिए। इम्पोर्टेंस ऑफ एटमोसफियर, सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट यही है कि हमको एटमोसफियर के बारे में बहुत चीज़ को जानना जरूरी है। एक्ट्स ऑन द एटमोसफियर एज एन इम्पॉर्टेंट फिल्टर। ए फर्स्ट अलाउ लाइट एंड हीट टू रीच द अर्थ सरफेस इन क्वांटिटीज रिक्वायर्ड फॉर द लाइफ टू सस्टेन ऑन अर्थ। सी इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, लाइट एंड हीट विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस ह्यूमन बींग, फॉर लिविंग बींग, and this atmosphere allows that requires sustenance which is necessary। क्योंकि light और हवा, light और heat, गर्मी, ये धरती पर अगर नहीं होगा तो झाड़ पेड़ पौधे नहीं उगेंगे, तो हमारे लिए खाना और हवा नहीं होगा तो हम ब्रीथ नहीं कर सकते, तो इसके लिए हवा पानी जो है देखा जाता है वो एटमोसफियर के थ्रू ही अर्थ को दिया जाता है। प्रोटेक्शन ऑफ
protect the Earth's surface from the harmful substance like ultraviolet radiation. Major UV rays, we can say. The atmosphere always helps us. Ozone layer, which is comes in atmosphere only, which help us to Earth. We can say Earth protected by this atmosphere only, and with the ultraviolet rays, which comes from the sun directly, and this filtered atmosphere filtered that rays, and the filtered rays come to us, which is not harmful for a human. Maintain the temperature of the Earth's surface. See, maintain temperature. Nowadays global warming is here everywhere. The trees are cutting, and so all this making the temperature high. In the olden days, the temperature was a little bit different. But every year, whenever we are growing, the temperature is increasing because of this cutting of trees, and we are not taking care of our environment, atmosphere. So this is a very important thing. And any undesirable changes in the normal combustion of the air by addition of harmful gases is known as air pollution. Major thing, air pollution nowadays, these things which affecting our atmosphere and as well as our environment. So these things very very important for us. देखिए light और heat को तो हमारे धरती से आने के लिए atmosphere help करता है कि हमको protect करता है harmful UV rays से. लेकिन हम क्या कर रहे हैं कि हम trees cut करके हमारे temperature को जो है दिन ब दिन बढ़ाते जा रहे हैं, और व्हीकल्स हार्मफुल गैसेस छोड़कर और व्हीकल्स चला के हमारे जो एयर पोल्यूशन का जो है वो काफ़ी बढ़ाते जा रहे हैं. इतना एयर पोल्यूशन हो चुका था कि हमारा जो एटमोसफियर वो ख़राब हो रहा है, जिसके कारण हमें खुद को ही आजकल मास्क लगा के घूमना पड़ रहा है, क्योंकि यही रीज़न है इसके कारण, एयर पोल्यूशन के कारण. कॉजेस ऑफ एयर पोल्यूशन. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट लिटिल बिट डिटेल अबाउट द एयर पोल्यूशन. हार्मफुल गैसेस go out through the combustion of the fuel in the vehicles and begin big industries. This air pollution majorly comes from the vehicles and the big companies, because they are leaving the gas in the high level, and the vehicles we are using continuously day by day for car, bike, or whatever truck or whatever things we are using, which is having a fuel. That fuels burn, and that whatever fog or we can say it come out, and it's spread over that our surrounding and make our air pollute, and that pollution is a major thing for various diseases. Incomplete combustion of fuel like coal and wood. See, we are burning trees, because of that trees burning naturally it burns, it's okay, but if we are trying to burn it make for coal, we burn the food for coal, which is unnecessary we are doing, which is necessary we can't do it. See, first two points I'll explain you. The harmful gases, I just now explain you कि ये जो गैसेस है हमारे व्हीकल्स यानी गाड़ियों के थ्रू निकलती है, और बड़े बड़े कंपनी के थ्रू ये गैसेस बाहर आता है, जिसके कारण जो होता है बहुत एयर पोल्यूशन, जिसके कारण हम खुद ही ब्रीथ नहीं कर पाते. आसपास का एरिया जो है पूरा पोल्यूशन से भरा होता है, हमको इतना तकलीफ, सफोकेशन फील करते हैं, यानी हमको सांस लेने में प्रॉब्लम होता है. सोचिए एटमोसफियर कितना इसे झेल कर किस तरह इसे कंट्रोल करने की कोशिश करता है, लेकिन इसे हम ही ख़राब करते हैं. और इनकम्प्लीट कन्वेंशन, देखिए जो कुदरत ने खुद से अगर पेड़ पौधे जलाता है तो वो समझ में आता है, क्योंकि वो कुदरत उससे रीजनरेट करता है. लेकिन जानबूझकर हम ही खुद ही झाड़ों पेड़ पौधों को आग लगाएंगे, तो उससे जो धुआं निकलेगा, उससे जो पेड़ पौधे जो जब नहीं काटना चाहिए तब जलाया जाएगा, तो उससे कितना एयर पोल्यूशन, उससे कितना तकलीफ हो सकता है, ये इस बारे में ये पॉइंट बताया जाएगा. पोल्यूशन रियलाइज इन एयर बाई कंबेंशन ऑफ फ्यूल आर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, सूट. सी द पोल्यूटेंट्स रिलीज इन द एयर बाय कंबशन ऑफ फ्यूल. सी देखिए, सबसे ज़्यादा चीज जो हम फ्यूल और जो भी कंबशन करते हैं, जलाते हैं, उसके थ्रू कौन से गैसेस रिलीज होते हैं. देखिए, पहला है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, दूसरा है कार्बन डाइऑक्साइड, फिर इसका